Hello everyone. Now we are moving on to our second unit, that is BJT circuits. Same pattern, we are going to solve 5 questions for this unit BJT circuits. जैसे हमने first unit में देखा था important 5 questions हमने discuss किए थे. In a same way, we are going to discuss 5 questions, important questions for the same unit. Now the question number one. Important question: what is BJT? Explain various current component in PNP transistor. So it may be possible यहाँ पे PNP की जगह NPN transistor आ जाए. So we have to see the mechanism कि किस तरीके से वो current component generate हो रहा है inside the transistors. Now the question number one, part इसका जो part है, what is BJT? तो BJT is bipolar junction transistor. Bipolar junction transistor, BJT. Actually, if we see the model of BJT, we can say it may be NPN and may be NPN or PNP. ठीक है, तो BJT कुछ भी नहीं है. हम जनरल जो BJT बोलते हैं वो है ट्रांजिस्टर. ट्रांजिस्टर को ही हम BJT के नाम से जानते हैं. वी हैव PNP ट्रांजिस्टर एंड NPN ट्रांजिस्टर. और वी कैन से दैट अगर हम उसको डिफाइन करें ट्रांजिस्टर को, तो किस तरीके से डिफाइन करेंगे? व्हेन एन टाइप सेमी कंडक्टर इज सैंडविच बिटवीन टू पी टाइप सेमी कंडक्टर इज कॉल्ड एज इज इट फॉर्म अ component that is called transistor. In the same way for NPN transistor, when P type semiconductor is sandwiched between two N type semiconductor, it form a NPN transistor. So this is all about BJT. तो BJT का अगर अपन general concept भी देखते हैं तो उसमें उसका थोड़ा सा symbols के बारे में discussion. For symbol, if I put the arrow on the circumference of the circle, मैंने सर्किल के सर्कमफ्रेंस पर रखूंगा एरो, दिस ट्रांजिस्टर इज एन पी एन ट्रांजिस्टर. सेम फॉर पी एन पी ट्रांजिस्टर, द डायरेक्शन ऑफ एरो विल चेंज इनसाइड द ट्रांजिस्टर. दिस इज पी एन पी. यू कैन डिसाइड विच ट्रांजिस्टर is which one according to the direction of arrow, or we can easily calculate the, or we can easily identify through symbol which type of transistor is this. The direction of current positive to negative, positive to negative. तो इस तरीके से मुझे पता चल जाएगा कि ये कौन सा transistor है. This is NPN, this one is PNP transistor. This is all about the symbol and structure of ट्रांजिस्टर्स. अब ट्रांजिस्टर्स की टर्मिनल की बात करते हैं. इन अ ट्रांजिस्टर वी हैव 3 टर्मिनल, एमिटर, बेस एंड कलेक्टर. सेम फॉर एनपीएन ट्रांजिस्टर, दिस वन इज एमिटर, बेस एंड कलेक्टर. अगर मैं सिंबल्स में रिप्रेजेंट करूं तो सिंबल्स में किस तरीके से होगा? द एरो, द लाइन विच कंसिस्ट ऑफ एरो इज ऑलवेज एमिटर, दिस इज बेस एंड दिस इज कलेक्टर. सेम यहाँ पर भी इस लाइन में एरो है, this one is emitter, this one is base and this one is collector. So in this way we can identify the PNP and NPN transistor. Now the next part, explain the various current component in PNP transistors. So PNP transistors mein jo bhi current component hai wo hum kiske through dekhenge? Through the structure of PNP transistor. Let us see. Make a bigger diagram. P N P, emitter, base and collector. Emitter, base and collector. Now see, to see the working of transistor, of any transistor,
we have to bias our transistor. Generally, जैसे हमने डायोड्स में बायसिंग की थी, इन अ सेम वे हमने अपने ट्रांजिस्टर को भी बायस करना होगा. तो बायस करने के लिए अगेन वी हैव टू सिंपली पुट द एक्सटर्नल सप्लाई ऑन बोथ द जंक्शंस. दिस जंक्शन इज एमिटर बेस जंक्शन एंड दिस जंक्शन इज कलेक्टर बेस जंक्शन. नाउ एमिटर बेस जंक्शन शुड बी फॉरवर्ड बायस. तो फॉरवर्ड बायस करने के लिए पॉजिटिव टर्मिनल को मैं पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करूँगा एंड नेगेटिव टर्मिनल को नेगेटिव से कनेक्ट करूँगा. तो दिस वन इज, दिस जंक्शन इज फॉरवर्ड बायस. अगेन कलेक्टर बेस जंक्शन को मुझे रिवर्स बायस करना होगा. तो रिवर्स बायस करने के लिए पॉजिटिव इज कनेक्टेड विद नेगेटिव and negative is connected with positive. This one is reverse bias. Now the question is, मैंने इसको forward और इसको reverse bias क्यों रखा? Because हमें हर transistor as an जब हम transistor को as an amplifier use करेंगे, at that time we have to put our transistor in active region. तो जब हम अपनी emitter base को forward bias और collector base को reverse bias रखते हैं, तो उस case में क्या होता है? This configuration is active. This configuration is active configuration, or we can say that it is active, it operate in active region. Now this is, now to see the working of transistor. Suppose P region, in P region majority charge carrier are holes, in N region electrons, in collector region again majority charge carrier holes. Starting from emitter side, emitter side se dekhen to mera positive terminal connect hai P region se. This one is P, this one is N, this one is again P. So majority charge carrier holes hai, to obvious hai ki positive terminal kya karega, holes ko repel karega. तो जब रिपेल करेगा, इट स्टार्ट मूविंग टुवर्ड जंक्शन. तो जब वो जंक्शन की तरफ मूव करेंगे, इट कंस्टिट्यूट द करंट आई पी ई. नाउ व्हाट इज आई पी ई? आई पी ई इज करंट इन एमिटर ड्यू टू होल्स. पी रिप्रेजेंट होल्स, दैट इज पॉजिटिव रीजन, आई पी ई. तो जब होल्स का मूवमेंट होगा टुवर्ड जंक्शन, इट कंस्टिट्यूट द करंट IPE. ठीक. नाउ नेक्स्ट वन इज द माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इनसाइड द पी रीजन इज इलेक्ट्रॉन्स. तो जब मेरा पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, तो इलेक्ट्रॉन्स मेरे कहां पर डाइवर्ट करेंगे? टुवर्ड पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी. तो जब पॉजिटिव टर्मिनल बैटरी मूव करेंगे, इट कंस्टिट्यूट आई एन ई. नाउ व्हाट इज आई एन ई? आई एन ई इज एमिटर करंट ड्यू टू इलेक्ट्रॉन्स. तो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो करंट होगा, दैट इज आई एन ई. नाउ द टोटल एमिटर करंट आई ई इज गिवन बाय आई पी ई प्लस आई एन ई. दिस इज कंप्लीट, और वी कैन से टोटल एमिटर करंट. The direction of current, that is current due to electron, is toward this region. That's why the total emitter current is the summation of current due to holes and current due to electron. So we can easily see that emitter current kis tarike se mera constitute hua. Now come to the base current. Jo holes mere yahan par pahunchi hain, kaun se region mein? इन अ बेस रीजन. और ट्रांजिस्टर्स का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि बेस रीजन बहुत लाइटली डोप्ड होता है और बहुत थिन होता है, बहुत थिन रीजन होता है. तो जब मेरे होल्स यहाँ पर पहुँचेंगे बेस रीजन में, वी हैव अ प्रोबेबिलिटी दैट सम ऑफ होल्स रिकम्बाइन विद द इलेक्ट्रॉन. जितने भी इलेक्ट्रॉन्स मेरे प्रेजेंट हैं रीजन में, बेस रीजन में, वो क्या करेंगे? इलेक्ट्रॉन्स के साथ रिकम्बाइन हो जाएंगे. वो रिकम्बाइन हो गए एंड इट फॉर्म नथिंग, इट फॉर्म एन एटम. वो एक न्यूट्रलाइज एटम के फॉर्म में यहाँ पर प्रेजेंट रहेंगे. दूसरी प्रोबेबिलिटी ये है
दूसरी प्रोबेबिलिटी है क्योंकि मेरा एमिटर रीजन हैविली डोप्ड है और मैंने उसको फॉरवर्ड बायस कर रखा है, तो क्या होगा, मोस्ट ऑफ दी होल्स कम इन बेस रीजन और रिकम्बाइन होने के बाद वो इस रीजन को क्रॉस करके कलेक्टर साइड चले जाएंगे। थर्ड प्रोबेबिलिटी इज क्या होगा, जो भी होल्स मेरे यहाँ पे पहुँचे हैं वो क्या करेंगे, इट गेट डिफ्यूज टुवर्ड दी बैटरी नेगेटिव टर्मिनल, क्योंकि मेरा बेस रीजन नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, तो उस केस में क्या होगा कि वो जो भी मेरे होल्स हैं वो मूव करना स्टार्ट करेंगे टुवर्ड नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी। तो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल, तो ये तीन प्रोबेबिलिटीज़ हैं जो बेस रीजन में कंस्टिट्यूट होंगे। अब मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि होल्स मेरे जब भी रिकम्बाइन होंगे किससे, इलेक्ट्रॉन से, इट कंस्टिट्यूट दी करेंट दैट इज आई बी। तो हमने दो करेंट देख लिए, आई ई एंड आई बी किस तरीके से कंस्टिट्यूट हुए। तो आई बी करेंट के लिए क्या होगा, ड्यू टू रिकॉम्बिनेशन जो भी करंट होगा दैट करंट इज आई बी, बेस करंट। नाउ द थर्ड वन इज आई सी। अब आई सी किस तरीके से कंस्टिट्यूट होगा, नाउ द सी, मेरा कलेक्टर रीजन नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, इट मीन्स पॉजिटिव होल्स स्टार्ट मूविंग टूवर्ड नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी। वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से पे आएंगे, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे आने की आएंगे तो इस मूवमेंट की वजह से जो करंट होगा दैट इज आई पी सी। आई पी सी इज करंट इन कलेक्टर ड्यू टू होल्स। अगेन देयर आर माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन्स, मेरे इलेक्ट्रॉन्स जो भी माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होंगे वो मूव करना स्टार्ट करेंगे टुवर्ड जंक्शन। अगेन द सेम पॉइंट, क्योंकि वो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है तो वो रिपेल करेंगे, जब वो रिपेल करेंगे तो वो मूव करना स्टार्ट करेंगे टुवर्ड द जंक्शन। अब करंट ड्यू टू इलेक्ट्रॉन्स इन कलेक्टर रीजन इज डिनोटेड बाई आई ई सी, और यू कैन राइट इट एज कैपिटल आई ई सी, करंट इन कलेक्टर ड्यू टू इलेक्ट्रॉन। तो टोटल कलेक्टर करंट आई सी इज इक्वल टू आई पी सी प्लस आई ई सी। नाउ अगेन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि मेरा ये रीजन रिवर्स बायस्ड है और रिवर्स बायस में मेरा जो भी जंक्शन होता है वो उसका साइज बहुत ज़्यादा होता है, इट मीन्स देयर इज़ नो फ्लो ऑफ चार्जेस, इट मीन्स मेरा जो करंट होता है वो नेग्लिजिबल होता है। सो वी कैन से द करंट ड्यू टू माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इज नेग्लिजिबल, वी कैन नेग्लेक्ट दिस फैक्टर। सो द टोटल कलेक्टर करंट विल बी आई पी सी, मीन्स जो मेजॉरिटी करंट होगा वो करंट होगा ड्यू टू मूवमेंट ऑफ होल्स। तो इसलिए मैंने क्या किया, नेग्लेक्ट किया, एंड फाइनली आई सी इज इक्वल टू आई पी सी। सो दीज ऑल आर करंट कंपोनेंट्स इन द ट्रांजिस्टर। सो रिकॉलिंग एवरी कंपोनेंट, आई ई इक्वल टू आई पी सी, सॉरी आई पी ई प्लस आई एन ई, सेकेंड वन इज आई बी, एंड थर्ड वन इज आई सी इज इक्वल टू आई पी सी। तो दीज आर दी करेंट कंपोनेंट्स इन साइड दी पी एन पी ट्रांजिस्टर। दिस इज ऑल अबाउट क्वेश्चन नंबर 1। थैंक यू।